नमस्कार आदाब दोस्तों, मैं जौहर आपका दोस्त। मैं अपने चैनल आयुर्वेद जड़ी बूटी ज्ञान में आपके लिए लेकर आता हूं झारखंड के सुदूर इलाकों से जड़ी बूटियों का खजाना। दोस्तों, आज मैं आपके समक्ष लेकर आया हूं एक बहुत ही जाना माना पौधा जिसे आप पहचानते होंगे। इसका नाम वसा है। इसे संस्कृत में वासक, वासिका, वसा, हिंसाय, सिंहपर्ण, वैद्य माता, वजीदंता, अटरूस तथा बहुत सारे नामों से जाना जाता है। हिंदी में इसे अडूसा, अरूस, अडूस, बासक तथा उड़िया में इसे बासोंगो, उर्दू में अरूसा तथा गुजराती में अरडूसो, बंगाली में वासक, नेपाली में अरुसु, असुरु तथा पंजाबी में भेकर, मराठी में अडुलसा या अडूसा तथा अंग्रेजी में लाइन्स मेजल, फारसी में बनशा तथा अंग्रेजी में एक और नाम इसे मलाबार नट और इसका वनस्पतिक नाम एडाटोडा जेलनिका है। दोस्तों, चलिए इसे कुछ औषधीय प्रयोग मैं आपको बता देता हूँ। यह खांसी रोग, दम्मा एवं श्वास में बहुत ही लाभकारी पौधा है। 1 चम्मच वसा यानी अडूसा के पत्तों का रस, 1 चम्मच अदरक का रस एवं 1 चम्मच शहद, इन तीनों को मिलाकर यदि आप सेवन करते हैं तो यह सभी प्रकार की खांसी में आराम देता है। इसी प्रकार यदि आपको टीबी का रोग हो गया हो तो 20 से 30 मिलीलीटर इसके क्वाथ में छोटी पीपल 1 ग्राम की मात्रा में मिलाकर यदि आप सेवन करते हैं तो यह पुराने से पुराने श्वास रोग, खांसी एवं दम्मा तथा टीबी रोग में आपको लाभ पहुंचाती है। इसी प्रकार यह हमारी माताओं बहनों के मासिक संबंधी रोगों में भी बहुत ही काम करती है। जिन माताओं बहनों को ऋतुस्राव नियमित नहीं हो रहा हो, अनियंत्रित हो गया हो, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसमें वसा के पत्र 10 ग्राम तथा मूली व गाजर के बीज प्रति 6-6 ग्राम, तीनों को आधा लीटर पानी में पका लें तथा 1 पाव शेष रहने पर यानी आधा शेष रहने पर इस क्वाथ का कुछ दिन यदि आप सेवन करते हैं तो आपको बहुत लाभ होता है। यह आपके मासिक स्राव को नियंत्रित कर देता है। दोस्तों, यह हमारी माताओं बहनों के प्रदर रोग, रक्त प्रदर हो या श्वेत प्रदर हो, इसमें बहुत लाभ करता है। यदि 10 मिलीलीटर वसा यानी बक्सा जो भी बोलें, इसके पत्तों का रस ले लें तथा 1 चम्मच मधु मिलाकर सुबह शाम इसका यदि सेवन करते हैं तो श्वेत प्रदर में तथा रक्त प्रदर में दोनों में लाभ करता है। इसी प्रकार बहुत सारे इसके गुण हैं। जिन माताओं बहनों को एवं हमारे भाइयों को जो त्वचा संबंधी कोई रोग हो गया हो, तो फोड़े फुंसी हो गया हो, तो आप इसके पत्तों के रस को निकालकर शरीर में मलें। इससे आपके त्वचा संबंधी रोग दूर हो जाएंगे। जिनके पसीने में बदबू हो और उनके शरीर से गंध आता हो तो आप इसके पत्तों के रस में 1 चुटकी शंख भस्म मिला लें और मिलाकर अच्छी तरह से शरीर में लगाएं तथा कुछ देर छोड़ने के बाद स्नान कर लें। यह प्रयोग करने से आपके शरीर से जो पसीने के गंध है वो दूर हो जाएंगे और आप स्वस्थ और स्वच्छ हो जाएंगे। इसी प्रकार बहुत सारी औषधियों के साथ मैं आपके समक्ष आता रहूँगा। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, लाइक करें मेरे वीडियोस को, शेयर करें जिससे दूसरों को भी लाभ पहुँचे। थैंक यू, धन्यवाद।